वह शाफी बुज़ुर्गों के सीने पर बलगम, रेशा, केरा जम जाना व हर्बल इलाज। मौसम सरमा में दर्जे ज़ैल हर्बल तिब्बी अद्वियात अपने घर पर लाजमन रखें। बुज़ुर्गों की मौसम सरमा की जुमला शिकायत के लिए हर दर्जा मुफीद व ज़रर है। लहूक ख्यार शमल यानी अमलतास, लहूक सपिस्ता यानी लसूड़ियाँ या लहूक कतान यानी अलसी, ये अजमल दवाखाना की तैयार करता है। एक एक या तीनों मिलाकर सुबह शाम चाय के साथ इस्तेमाल करें। इसके साथ अगर शरबत सुरफ़ी कोल प्लस करशी या शरबत सदूरी या शरबत जोशीना ये हमदर्द के तैयार करता हूँ। इनमें से कोई एक जो मिल जाए, सारे लेने की ज़रूरत नहीं है। इस्तेमाल करें तो और भी बेहतर है। गैर मोतबर टोटकों से परहेज़ करें, रिस्क चीज़ें इस्तेमाल करें और फ्री तिब्बी मशवरा के लिए कॉल करें।